महाशिवरात्रि व्रत कथा पूजा विधि व्रत कथा 40 आरती स्तुति शिवाष्टक रुद्राष्टक और शिवशक्कर स्तोत्रम। महाशिवरात्रि पूजा विधि। महाशिवरात्रि की पूजा अर्चना पूजा विधि इस प्रकार है। इस दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाएं, नित्य कर्मों को पूरा कर स्नान आदि कर निवृत्त हो जाएं। पूजा करने से पहले अपने माथे पर त्रिपुंड लगाएं। इसके लिए चंदन या विभूत 3 उंगलियों पर लगाकर माथे के बाईं तरफ से दाईं तरफ की तरफ त्रिपुंड लगाएं। शिवलिंग का दूध दही घी शहद और गंगाजल से अभिषेक करें। आप चाहे तो खाली जल से भी शिव का अभिषेक कर सकते हैं। अभिषेक करते हुए महामृत्युंजय मंत्र का जप करते रहना चाहिए। शिव को बेलपत्र आक धतूरे का फूल चावल भांग इत्र जरूर चढ़ाएं। चंदन का तिलक लगाएं, धूप दीपक जलाएं। शिव के मंत्रों का जाप करें। शिव चालीसा पढ़ें। खीर और फलों का भोग लगाएं। शिव आरती उतारें। संभव हो तो रात्रि भर जागरण करें। घर के पास शिव मंदिर नहीं है तो आप घर पर ही मिट्टी के शिवलिंग बनाकर उनका पूजन कर सकते हैं। महाशिवरात्रि व्रत कथा। प्राचीन काल में किसी जंगल में एक गुरुद्रोह नाम का एक शिकारी रहता था, जो जंगली जानवरों का शिकार करता तथा अपने परिवार का भरण पोषण किया करता था। एक बार शिवरात्रि के दिन जब वह शिकार के लिए निकला, पर संयोगवश पूरे दिन खोजने के बाद भी उसे कोई शिकार न मिला, उसके बच्चों पत्नी एवं माता पिता को भूखा रहना पड़ेगा। इस बात से वह चिंतित हो गया। सूर्यास्त होने पर वह एक जलाशय के समीप गया और वहां एक घाट के किनारे एक पेड़ पर थोड़ा सा जल पीने के लिए लेकर चढ़ गया, क्योंकि उसे पूरी उम्मीद थी कि कोई न कोई जानवर अपनी प्यास बुझाने के लिए यहाँ जरूर आएगा। वह पेड़ बेलपत्र का था और उसी पेड़ के नीचे शिवलिंग भी था, जो सूखे बेलपत्रों से ढके होने के कारण दिखाई नहीं दे रहा था। रात का पहला प्रहर बीतने से पहले एक हिरनी वहां पर पानी पीने के लिए आई। उसे देखते ही शिकारी ने अपने धनुष पर बाण साधा। ऐसा करने में उसके हाथ के धक्के से कुछ पत्ते एवं जल की कुछ बूंदें नीचे बने शिवलिंग पर गिरी और अनजाने में ही शिकारी की पहले प्रहर की पूजा हो गई। हिरनी ने जब पत्तों की खड़खड़ाहट सुनी तो घबरा कर ऊपर की ओर देखा और भयभीत होकर शिकारी से कांपते हुए स्वर में बोली, मुझे मत मारो। शिकारी ने कहा कि वह और उसका परिवार भूखा है, इसलिए वह उसे नहीं छोड़ सकता। हिरनी ने वादा किया कि वह अपने बच्चों को अपने स्वामी को सौंप कर लौट आएगी, तब वह उसका शिकार कर ले। शिकारी को उसकी बात का विश्वास नहीं हो रहा था। उसने फिर से शिकारी को ये कहते हुए अपनी बात का भरोसा करवाया कि जैसे सत्य पर ही धरती टिकी है, समुद्र मर्यादा में रहता है और झरनों से जल धाराएं गिरा करती है, वैसे ही वह भी सत्य बोल रही है। क्रूर होने के बावजूद भी शिकारी को उस पर दया आ गई और उसने जल्दी लौटना कहकर उस हिरनी को जाने दिया। थोड़ी ही देर बाद एक और हिरनी वहां पानी पीने आई। शिकारी सावधान हो गया, तीर सांधने लगा और ऐसा करते हुए उसके हाथ के धक्के से फिर पहले की ही तरह थोड़ा जल और कुछ बेलपत्र नीचे शिवलिंग पर जा गिरे और अनायास ही शिकारी की दूसरे प्रहर की पूजा भी हो गई। इस हिरनी ने भी भयभीत होकर शिकारी से जीवन दान की याचना की, लेकिन उसके अस्वीकार कर देने पर हिरनी ने उसे लौट आने का वचन ये कहते हुए दिया कि उसे ज्ञात है कि जो वचन देकर पलट जाता है उसका अपने जीवन में संचित पुण्य नष्ट हो जाया करता है। उस शिकारी ने पहले की तरह इस हिरनी के वचन का भी भरोसा कर उसे जाने दिया। अब तो वह इसी चिंता से व्याकुल हो रहा था कि उनमें से शायद ही कोई हिरनी लौट के आए और अब उसके परिवार का क्या होगा। इतने में ही उसने जल की ओर आते हुए एक हिरण को देखा। उसे देखकर शिकारी बड़ा प्रसन्न हुआ। अब फिर धनुष पर बाण चढ़ाने से उसकी तीसरे प्रहर की पूजा भी स्वतः ही संपन्न हो गई, लेकिन पत्तों के गिरने की आवाज से वह हिरण सावधान हो गया। उसने शिकारी को देखा और पूछा, तुम क्या करना चाहते हो? वह बोला, अपने कुटुंब को भोजन देने के लिए तुम्हारा वध करूंगा। वह मृग प्रसन्न होकर कहने लगा, मैं धन्य हूँ कि मेरा ये शरीर किसी के काम आएगा, परोपकार से मेरा जीवन सफल हो जाएगा, पर कृपया कर अभी मुझे जाने दो ताकि मैं अपने बच्चों को उनकी माता के हाथ में सौंप कर और उन सबको धीरज बंधा कर यहाँ लौट आऊं। शिकारी का हृदय
उसके पाप पुंज नष्ट हो जाने से अब तक शुद्ध हो गया था, इसलिए वह विनय पूर्वक बोला, जो यहाँ आए सभी बातें बनाकर चले गए और अभी तक नहीं लौटे। यदि तुम भी झूठ बोलकर चले जाओगे तो मेरे परिजनों का क्या होगा। अब हिरन ने ये कहते हुए उसे अपने सत्य बोलने का भरोसा दिलवाया कि यदि वह लौटकर न आए तो उसे वह पाप लगे जो उसे लगा करता है, जो सामर्थ्य रहते हुए भी दूसरे का उपकार नहीं करता। शिकारी ने उसे भी यह कहकर जाने दिया कि शीघ्र लौट आना। रात्रि का अंतिम प्रहर शुरू होते ही उस शिकारी के हर्ष की सीमा न थी, क्योंकि उसने उन सब हिरन हिरनियों को अपने बच्चों सहित एक साथ आते देख लिया था। उन्हें देखते ही उसने अपने धनुष पर बाण रखा और पहले की ही तरह उसकी चौथे प्रहर की भी शिव पूजा संपन्न हो गई। अब उस शिकारी की शिव कृपा से सभी पाप भस्म हो गए, इसलिए वह सोचने लगा, ओह ये पशु धन्य है जो ज्ञानहीन होकर भी अपने शरीर से परोपकार करना चाहते हैं, लेकिन धिक्कार है मेरे जीवन को कि मैं अनेक प्रकार के कुकृत्यों से अपने परिवार का पालन करता रहा। अब उसने अपना बाण रोक लिया तथा मृगों से कहा कि वे सब धन्य हैं तथा उन्हें वापस जाने दिया। उसके ऐसा करने पर भगवान शंकर ने प्रसन्न होकर तत्काल उसे अपने दिव्य स्वरूप का दर्शन करवाया तथा उसे सुख समृद्धि का वरदान देकर गुह नाम प्रदान किया। मित्रों, यही वह गुह था जिसके साथ भगवान श्री राम ने मित्रता की थी। शिव जी जटाओं में गंगा जी को धारण करने वाले, सिर पर चंद्रमा को सजाने वाले, मस्तक पर त्रिपुंड तथा तीसरे नेत्र वाले, कंठ में कालपाश नागराज तथा रुद्राक्षमाला से सुशोभित, हाथ में डमरू और त्रिशूल है, जिनके और भक्तगण बड़ी श्रद्धा से जिन्हें शिव शंकर, शंकर भोलेनाथ, महादेव, भगवान आशुतोष, उमापति, गौरी शंकर, सोमेश्वर, महाकाल, ओंकारेश्वर, वैद्यनाथ, नीलकंठ, त्रिपुरारी, सदाशिव तथा अन्य सहस्त्रों नामों से संबोधित कर उनकी पूजा अर्चना किया करते हैं। ऐसे भगवान शिव एवं शिवा हम सबके चिंतन को सदा सदैव सकारात्मक बनाए एवं सबकी मनोकामनाएं पूरी करें। श्री शिव चालीसा दोहा। श्री गणेश गिरिजा सुवन मंगल मूल सुजान कहत अयोध्या दास तुम, देहु अभय वरदान। श्री शिव चालीसा चौपाई। जय गिरिजापति दीन दयाला, सदा करत संतन प्रतिपाला, भाल चंद्रमा सोहत नीके कानन कुंडल, नागफनी के अन गौर शिर गंग बहाय, मुंडमाल तन छार लगाए, वस्त्र खाल बाघंबर सोहे, छवि को देख नाग मुनि मोहे, मैना मातु की है दुलारी, बामन सोहत छवि न्यारी कर, त्रिशूल सोहत छवि भारी करत सदा शत्रुन क्षयकारी। नंदी गणेश सोहे तह कैसे सागर मध्य कमल है, जैसे कार्तिक श्याम और गणराव, या छवि को कही जात न काव, देवन जब ही जाए पुकारा तभी दुख प्रभु आप निवारक, या उपद्रव तारक भारी, देवन सब मिली तुम ही जोहारी, तुरत शदानन आप पठायो, लवनिमेश महामारी गिरायो आप, जलंधर असुर संहारा, सुयश तुम्हार विदित संसारा, त्रिपुरासुर सन युद्ध मचाई, सबही कृपा कर लीन बचाई, किया तपही भागीरथ भारी, पूर्व प्रतिज्ञा तसु पुरारी, दानन मह तुम सम को नाही, सेवक स्तुति करत सदा ही, वेद नाम महिमा तब गाय, कथन आदि भेद नहीं पाए प्रगट, उदधि मंथन में ज्वाला जरे, सुरासुर भय विहाला, कीन दया तह करी सहाय, नीलकंठ तब नाम कहाय, पूजन रामचंद्र जब कीन्हा, जीत के लंक विभीषण दीन्हा, सहस कमल में हो रहे धारी, कीन परीक्षा तबही पुरारी, एक कमल प्रभु राखेउ जोई कमल नयन, पूजन चह सोई कठिन, भक्ति देखी प्रभु शंकर भय प्रसन्न दिए इच्छित वर। जय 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 अनंत अविनाशी करत कृपा, सबके घटवासी दुष्ट सकल नित मोही, सतावे भ्रमत रहे मोही, चैन न आवे त्राही त्राही, मैं नाथ पुकारो यही अवसर, मोही आन उबारो, ले त्रिशूल शत्रु उनको मारो, संकट से मोही आन उबारो, मातु पिता भ्राता सब कोई संकट में पूछत नहीं कोई, स्वामी एक है आज तुम्हारी आय हरु अब संकट भारी, धन निर्धन को देत सदा ही, जो कोई जांचे वो फल पाही, स्तुति के ही विधि करो तुम्हारी, क्षमहु नाथ अब चूक हमारी, शंकर हो संकट के नाश, मंगल कारण विघ्न विनाशन, योगी यति मुनि ध्यान लगावे, नारद शार्द शीश नवावे, नमो नमो जय नमो शिवाय, सुर ब्रह्मादिक पार न पाए, जो ये पाठ करे मन लाइता पार होत है, शंभु सहाय विनया जो कोई हो अधिकारी, पाठ करे सो पावन हारी, पुत्रहीन कर इच्छा कोई निश्चय, शिव प्रसाद ते ही होई पंडित, त्रयोदशी को लावे ध्यान पूर्वक होम करावे, त्रयोदशी व्रत करे हमेशा, तन नहीं ताके रहे कलेशा, धूप दीप नैवेद्य चढ़ावे, शंकर सम्मुख पाठ सुनावे, जन जन के पाप नसावे, अंतवास शिवपुर में पावे, कहे अयोध्या आज तुम्हारी, जानी सकल दुख हरहु हमारी, दोहा नित नेम कर प्रातः ही, पाठ करो चालीसा तुम मेरी मनोकामना पूर्ण करो, जगदीश मगसर छठी हेमंत ऋतु, संवत 64 जान, स्तुति चालीसा शिव ही पूर्ण कीन कल्याण। श्री शिव जी आरती। जय शिव ओंकारा, ओम जय शिव ओंकारा, ब्रह्मा विष्णु सदाशिव अर्धांगी धारा,
ओम जय शिव। एकानन चतुरानन पंचानन राजे, हसानन गरुड़ासन वृषवाहन साजे। ओम जय शिव। 2 भुज 4 चतुर्भुज 10 भुज अति सोहे, त्रिगुण रूप निरक्ता त्रिभुवन जन मोहे। ओम जय शिव। अक्षमाला बनमाला रुंडमाला धारी, चंदन मृगमत सोहे भाले शशिधारी। ओम जय शिव। श्वेतांबर पीतांबर बाघंबर अंगे, संकादिक गरुनादिक भूतादिक संगे। ओम जय शिव। कर के मध्य कमंडलु चक्र त्रिशूल धरता, जग करता जग भरता जग संहार करता। ओम जय शिव। ब्रह्मा विष्णु सदाशिव जानत विवेका, प्रणवाक्षर मध्य ये तीनों एका। ओम जय शिव। काशी में विश्वनाथ विराजत नंदी ब्रह्मचारी, नित उठी भोग लगावत महिमा अति भारी। ओम जय शिव। त्रिगुण शिव जी की आरती जो कोई नर गावे, कहत शिवानंद स्वामी मनवांछित फल पावे। ओम जय शिव। शिव स्तुति। शंकर शंप्रदम सज्जनानंददम, शांकन्यावर परमरम्यम काम मोचन, ताम्रस मदलोचन, वामदेव भजे भावगम्यम कंबु कुदिदु कर्पूर गौर शिव। सुंदर सच्चिदानंद कंदम सिद्ध संकादि योगींद्र वृंदारका, विष्णु विधि वंद्य चरणारविंदम ब्रह्मकुल वल्लभ, सुलभ मति दुर्लभ विकट वेश विभु, वेदपार नौमी करुणाकर, गरल गंगाधर निर्मलम, निर्गुण निर्विकार लोकनाथ, शोक शूल निर्मूलन शूलिन मोहतम भूरी भानु। काल कालम कलातीत मज हर कठिन कलिकाल कानन कृष्णानुतज्ञम ज्ञान पाथोधि घट संभव, सर्वगम सर्व सौभाग्य मूलम प्रचुर भव भंजन, प्रणत जन रंजन, दास तुलसी शरण सानुकूलम। शिवाष्टक। जय शिव शंकर, जय गंगाधर करुणा कर करतार हरे, जय कैलाशी, जय अविनाशी सुख राशि, सुख सार हरे, जय शशि शेखर, जय डमरूधर, जय जय प्रेमागार हरे, जय त्रिपुरारी, जय मदहारी, अमित अनंत अपार हरे, निर्गुण जय जय, सगुण अनामे, निराकार साकार हरे। पार्वती पति हर हर शंभो, पही पही दातार हरे, जय रामेश्वर, जय नागेश्वर वैद्यनाथ, केदार हरे, मल्लिकार्जुन सोमनाथ, जय महाकाल ओंकार हरे, त्रयंबकेश्वर, जय घुष्मेश्वर भीमेश्वर जगतार हरे, काशीपति श्री विश्वनाथ, जय मंगलमय आधार हरे, नीलकंठ जय, भूतनाथ जय, मृत्युंजय विकार हरे। पार्वती पति हर हर शंभो, पही पही दातार हरे, जय महेश, जय जय भवेश, जय आदिदेव महादेव विभु, किस मुख से ही गुरातीत प्रभु, तव अपार गुण वर्णन हो, जय भावकार, तारक हारक पातक दारक शिव शंभो, दीन दुख हर सर्व सुखाकर, प्रेम सुधाधर दया करो पार लगा दो भाव सागर से बनकर करनाधार हरे। पार्वती पति हर हर शंभो, पही पही दातार हरे, जय मन भावन, जय अति पावन, शोक नशावन, विपद विदारन अधम उबारन, सत्य सनातन शिव शंभो, सहज वचन हर जल्स नयन व धवल वरन तन शिव शंभो, मदन कदन कर पाप हरन हर, चरण मनन धन शिव शंभो, विवसन विश्वरूप प्रलयंकर, जग के मूलाधार हरे। पार्वती पति हर हर शंभो, पही पही दातार हरे, भोलानाथ कृपालु दया में औधरदानी शिव योगी, सरल हृदय अति करुणा सागर, अकथ कहानी शिव योगी, निमिष में देते हैं नवनिधि मन मानी शिव योगी, भक्तों पर सर्वस्व लुटाकर बने मसानी शिव योगी, स्वयं अकिचन जन्म रंजन पर शिव परम उदार हरे। पार्वती पति हर हर शंभो, पही पही दातार हरे। शिव रुद्राष्टक स्तोत्र। नमामि शमीशान निर्वाण रूप, विभु व्यापकम ब्रह्म वेद स्वरूपम। आज निर्गुण निर्विकल्प निर्रीह, चिदाकाश माकाशवासम भजे हम। निराकार मोनकार मूलम तुर्यम, गिरा ज्ञान गोति तमीश गिरीशम। करालम महाकाल का कृपलु, गुनागार संसार पार न तो हम। तुषाराद्रि संकाश गौर गभीर, मनोभूत कोटि प्रभा श्री शरीरम। स्फुरन मौली कल्लौलिनी चारु गंगा, लसक भाल बालेन्दु कंठे भुजंगा। चलत कुंडलम शुभ्र नेत्रम विशालम, प्रसन्नानन नीलकंठ दयालुम। मृगाधीश चर्मांबर मुंडमालम, प्रिय शंकर सर्वनाथ भजामि। प्रचंडम प्रकृष्ट प्रगल्भ परेशम, अखंडम अज भानु कोटि प्रकाशम। त्रयशूल निर्मूल शूल पानी, भजे अहम भवानी पत भावगम्यम। कलातीत कल्याण कल्पांतकारी, सदा सज्जनानंद दाता पुरारी। चिदानंद संदोह मोहापहारी, प्रसीद प्रसीद प्रभो मनमाथारी। न यावद उमानाथ पादारविंद, भजन्ति लोकये परेवा नारायणम। न तावत सुख शांति संताप नाश, प्रसीद प्रभो सर्वभूताधिवासम।
न जानामि योग जप न्याय पूजा, न तो हम सदा सर्वदा शंभु तुभ्यम। जरा जन दुखोद्य तातप्यमान, प्रभो पाहि आपनमामि शंभो। रुद्राष्टकेदम ये पठन्ति नरा प्रोक्तम विप्रेण हतोषे। ये पठन्ति नरा भक्त्या तेषा शंभु प्रसीदति। शिव शिक्षर स्तोत्रम। ओंकार बिंदु से युक्तम नित्यम ध्यायन्ति योगिनः। कामदम मोक्षदम चैव ओंकाराय नमो नमः। नमन्ति ऋषयो देवा नमन्त्यप्सरसान्गणाः। नरा नमन्ति देवेशम नकाराय नमो नमः। महादेव महात्मान महाध्यान परायणम। महापपहर देव मकाराय नमो नमः। शिव शांतम जगन्नाथ लोकनुग्रह कारकम। शिवमेक पदम नित्यम शिकाराय नमो नमः। वाहन वृषभो यस्य वासुकेः कंठभूषणम। वामे शक्तिधर देव वकाराय नमो नमः। यत्र यत्र स्थितो देवः सर्वव्यापी महेश्वरः। यो गुरुः सर्वदेवानां यकाराय नमो नमः। षट्क्षरमिदं स्तोत्रम यः पेच शिव सन्निधौ। शिवलोकं वाप्नोति शिवेन सह मोक्ते।